बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को। उम्मीद करता हूँ क्या खैरियत से होंगे। आज दोस्तों आपको एक नई वीडियो के साथ मिलते हैं। लाहौर के एक बाज़ार जो कि शालामार बाज़ार के नाम से मशहूर है। शालामार जगह है, यहाँ पे उसकी बैक साइड पे एक बाज़ार लगता है, तो वहाँ पे मुख्तलिफ जगह से लोग परिंदे सेल करने आते हैं। ये वीडियो जी डेनमार्क से तनवीर भाई की रिक्वेस्ट पे बनवा रहा हूँ। तो तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें इनका चैनल और लाइक करें। बहुत शुक्रिया। मिलते हैं। ले जी ये शो करें, ये देखें जी लोग यहाँ पे अपने परिंदे तोते सेल करने आए होते हैं। ये देखें ये भाई भी दो कबूतर सेल करने आए हैं। ये बिल्लियाँ भी आई हुई हैं यहाँ पे। ये देखें ये कबूतर कमेंट देंगे। किसना पार लाए जनाब, किसना पार लाए? ऐसे को लेके कि नहीं लो जी टैडी कबूतर। ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਪੇਟ ਪੂਜਾ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਤੋਤੇ खरगोश ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਅਨ ਤੋਤੇ। लो जी भी एक नस्ल आई जे। बहुत आवाम देखो मुर्गे दीवारा के लोगों ने बिठाए। इंज आ रहा ना मजा जिवें फिल्मां दे विच आपां बगदाद दियां गलियां दियां वीडियो वेखदे हुंदे। ऐ जी लाहौर शालामार दा इलाका। ऐ देखो जी, भी कबूतर बीमार लग रहे हैं। लो लो भाजी अच्छी सी तस्वीर आ रही ओके होगी। ये सील मुर्गे लो ये बेचारे बीमार भी आए हुए। लो जी कमेटी वाले आ गए जे। आवाम की दौड़ लग गई जे। बच्चों आवाम नसन लगी जे। आवाम देखो कंज दौड़ा ला रही। ये इत्थे कमेटी वाले आ गए ने। आवाम भाई हुण अपने पिंजरे चुक के निकल रही। लो
गन्ने वाला भी गया बच्चे ना गवा लेना इत्थे लो जी बाजार खत्म हो जाना हुणे थोड़ी देर तक खिचड़ी आ जा